अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब दोस्त। ये चेक करें दोस्तों, ये बहुत ही अच्छे और प्यारे हैं। ये मेल हैं, दोनों मेल हैं। ये चेक करें, बहुत ही अच्छे और प्यारे हैं। चेक करें इनके, माशाल्लाह बहुत ही प्यारे हैं। सबसे पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। हमारे सभी बहुत सारा में ये देखें, माशाल्लाह बहुत ही अच्छे और प्यारे। सीधा करें यार, ये देख सकते हैं। ये दूसरे नंबर पर बहुत ही अच्छे हैं माशाल्लाह। क्या मांगी है दाइना? 45 मांगते हैं। इन दोनों को 45,000 मांग रहा है। जो भाई रब्ता करेगा इंशाल्लाह मुनासिब रेट पर आपको मिल जाएंगे इंशाल्लाह। हमारा व्हाट्सअप नंबर पर रब्ता करें आप। मेरा व्हाट्सअप नंबर है 0347148153 इंशाल्लाह बड़ी मुनासिब कीमत पर मिल जाएंगे। ये चेक करें दोस्तों, ये नाड़ी फार्म मंडी लगी हुई है। 5 तारीख पहला महीना 2020 है। हमारा चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें दोस्तों। आपको रोज़ ही नई और अच्छी आला क्वालिटी की वीडियो मिलेगी। इस मुंद्रे को भी चेक करें भाईजान। ये देखें दोस्तों, बड़ा ही प्यारा मुंद्रा है माशाल्लाह, बहुत ही अच्छा मुंद्रा है। ये चेक करें, हड्डियाँ का छोड़। ये चेक करें भाई, ये चेक करें दोस्तों, बहुत ही अच्छा और प्यारा मुंद्रा है। जिस भाई को भी चाहिए हमारे व्हाट्सअप नंबर पर रब्ता करें, इंशाल्लाह बड़ी मुनासिब कीमत पर मिल जाएंगे। क्या मांगी है दाइना? 75। इसका 75,000 मांग रहा है भाईजान। जो भाई रब्ता करेगा इंशाल्लाह मुनासिब रेट पर मिल जाएंगे। हमारे व्हाट्सएप पर आप रब्ता कर सकते हैं। वारिस अली गोट फार्म में ये मोहम्मद शान अली का दूसरा चैनल है। ये मेरे व्हाट्सएप पर आप रब्ता कर सकते हैं। इंशाल्लाह जो भाई भी रब्ता करेगा मुनासिब रेट पर आपको मिल जाएंगे। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 0347148153 इंशाल्लाह बड़ी मुनासिब रेट पर आपको मिल जाएंगे। ये देखें दोस्तों, ये दो मुंद्रे हैं, ये भी बहुत अच्छे हैं माशाल्लाह। इनका नकोड़ भी देखें, आंखें देखें इसकी, बहुत ही अच्छे हैं माशाल्लाह दोनों। ये दो मुंद्रे हैं, ये देख सकते हैं आप। इसका भी नकोड़ बहुत अच्छा है भाई। ये देखें दोस्तों, क्या मांगी है दाइना? 44। ये 44,000 मांग रहे हैं। अगर किसी भाई को चाहिए तो ये मुनासिब रेट पर मिल जाएंगे आपको इंशाल्लाह। बहुत ही प्यारे मुंद्रे हैं माशाल्लाह। ये इसको भी चाहिए वो हमारे व्हाट्सअप नंबर पर रब्ता करें, बहुत ही मुनासिब रेट पर आपको मिल जाएंगे इंशाल्लाह। मेरा व्हाट्सअप नंबर है 0347148153 ये इंशाल्लाह आपको बड़ी मुनासिब रेट पर मिल जाएंगे। जिस भाई को भी चाहिए वो हमसे रब्ता करें व्हाट्सएप पर। ये चेक करें, ये चेक करें इसको माशाल्लाह। ये बहुत ही खूबसूरत है मुंद्रा, ये बहुत खूबसूरत मुंद्रा है भाईजान। ये देखें, इसको चेक करें भाईजान माशाल्लाह। ये मुंद्रा देखें, ये 0 नंबर पर है। बहुत ही अच्छा और प्यारा मुंद्रा है। इसकी आंखें चेक करें, ये देखें माशाल्लाह। ये नाड़ी फार्म पर मंडी लगी हुई है। आज 5 तारीख पहला महीना 2020 है। ये चेक करें माशाल्लाह, बहुत ही अच्छा मुंद्रा है। जिस भाई को चाहिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें, इंशाल्लाह मुनासिब रेट पर मिल जाएंगे। क्या मांगी है दाइना? इसका 10,000 मांग रहे हैं। ये आपको फाइनल 8,000 में मिल जाएगा। जिस भाई को चाहिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 0347148153। ये चेक करें माशाल्लाह, कजला मुंद्रा है। ये बहुत ही प्यारा मुंद्रा है।